फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर एक्शन के ऊपर एक कंप्लीट बैन लगा दिया ऑल इंडिया और ये बोला कि जब तक हम अगला ऑर्डर ना दें, अगली तारीख तक कोई गाइडलाइंस ना बनाए, तब तक हमारी मर्जी के बिना अब देश में कहीं भी कोई इलीगल डिमोलिशन नहीं होगा। हम जो ऑर्डर दे रहे हैं ये ऑर्डर सिर्फ और सिर्फ इलीगल डिमोलिशन के लिए है। मतलब कहीं कोई व्यक्ति अगर अवैध रूप से कब्जा कर रहा है कि सरकारी प्रॉपर्टी पे या रेलवे की संपत्ति पे, तब तो उसको हटाया जा सकता है, वो ठीक है, पर कोई भी ऐसे किसी बेटे की सजा उसके फादर को नहीं मिलेगी। 2022 से ही सुप्रीम कोर्ट कई सारे पिटीशन देख रहा था और जैसे बीआर गवाई जी ने आज बोला कि हम 2022 से जो पिटीशन देख रहे हैं उसमें दिख रहा है कि किसी बेटे के करने की सजा उसके फादर को, उसकी पूरी फैमिली को मिल रही है। यहाँ पे सरकार जज नहीं बन सकती और किसी के भी ऐसे प्रॉपर्टी को उससे छीनना, उसके हाथ से छीनना, ये जायज नहीं है, कानूनन नहीं है।